हेलो एवरीवन। तो मेरा नाम है चंदन कुमार। जानते हो नोएडा में जब भी बारिश होता है ना तो जो स्काई बहुत दिन के बाद जब दिखता है ना, मतलब जो क्लियर स्काई, वो बहुत ही मतलब एकदम पीस देता है, बहुत शांति महसूस होता है। नहीं तो यहाँ पे पॉल्यूशन इतना है कि क्लियर स्काई और शांति फील नहीं होगा तुम्हें। अगर तुम आसमान की ओर देखते हो तो सिर्फ पॉल्यूशन, धुआं, ये सब दिखेगा तुम्हें। पर जब बारिश के बाद जब क्लीन स्काई होता है, क्लियर मून दिखता है ना, तो बहुत ही खूबसूरत। आज मैंने अपने इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाया, तुम देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है स्काई, एकदम क्लियर स्काई। और स्टार्स भी विजिबल हैं। और थोड़ा शांति भी था। नॉइज़ तो रहता ही, रात में बहुत ज़्यादा नॉइज़ रहता है नोएडा में, पर आज थोड़ा शांति है, अच्छा लग रहा था फील थोड़ा। ये कभी कभी होता है, ऐसा रेयर होता है। मतलब शायद नोएडा में कोई ऐसा पॉइंट हो जहाँ पे पीस हो, पर मैं जहाँ रहता हूँ अगल बगल बहुत ज़्यादा नॉइज़ है, बहुत ज़्यादा नॉइज़। मतलब तुम्हें पीस फील नहीं होगा। कभी कभी होता है ऐसा मौसम, ऐसा ऐसा समय जब थोड़ा नॉइज़ नहीं होता है।